मिल्लाम्स नाजरीन मुतहरी चैनल पर खुश आमदी सर नाजरीन आई बी सी सी और एच ई सी के दफातर जो है उनके एड्रेस के मुतालिक है, होते हैं तो क्यूँ ना उसके ऊपर जो है मालूम शेयर की जाए मैं आपके साथ जो है आई बी सी सी के दफ्तर जो है पाकिस्तान में कौन सी जगह है उनका एड्रेस क्या है उनकी मालूम जो है इनशाला मैं आपके साथ शेयर करूँगा और इसके बाद जो एच के दफ्तर है वो कहाँ कहाँ पर मौजूद हैं और उनका एड्रेस वगैरह और उनका नंबर वगैरह जो है क्या है वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ क्योंकि अक्सर स्टूडेंट जो है अपनी इसनाद को इक्वलेंस या अटेस्टेशन के लिए जो है आई और इक्वलेंस के लिए एच के दफातर में उनको जाना पड़ता है तो वो परेशान होते हैं कि कहाँ पर जो है एड्रेस क्या है कहाँ पर जो है जाना है और नंबर वगैरह बाजुकात तो वो मालूम लेना चाहते हैं तो उन दफातर के नंबर जो है वो भी आपके साथ शेयर करूंगा और इसके बाद जो है उसका एड्रेस जो है शेयर कर देता हूँ ताकि वो बसानी जो है वहां पर पहुँच कर अपनी मालूम या अपनी अटेस्टेशन या इक्वलेंस जो है जाकर डिग्री करवा सकते हैं तो सबसे पहले जो है मैं आपको आई के दफ्तर जो है पाकिस्तान में कहाँ पर मौजूद है तो ये आप उनकी वेबसाइट पे भी आकर देख सकते हैं तो सबसे पहला जो है लाहौर का लाहौर में ऑफिस है इंटर बोर्ड कोऑर्डिनेशन कमीशन रीजनल ऑफिस एट क्वीन प्लाजा तोरान रोड लाहौर पंजाब तो ये जो लाहौर में उनका ऑफिस है आ, उसका ये वाला एड्रेस है आप ये देख सकते हैं इसको नोट कर लीजिएगा और वहां पर आप जाकर जो अटेस्टेशन करवानी है ये करवानी है आ, वहां पर आप कर सकते हैं और इसके बाद इनका फोन नंबर जो है वो भी दिया गया और फैक्स नंबर जो दिया गया इसके बाद दूसरा दफ्तर जो है उनका भावलपुर में तो जिनको भावलपुर नजदीक पड़ता है वहां से जाकर करवा सकते हैं इंटर बोर्ड कोऑर्डिनेशन कमीशन रीजनल ऑफिस एट डी फाइव फाइव अजीज भट्टी रोड मॉडल टाउन ए भावलपुर पचास तो ये उनका फोन नंबर है उनके ऑफिस का वहां पर आप जा सकते हैं इसके बाद कराची में जो ऑफिस है वो आ, उसका एड्रेस जो है वो है रीजनल ऑफिस एंड सिंध बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन आ, एस टी बाईस ब्लॉक छह मेन यूनिवर्सिटी रोड गुलशन इकबाल नियर नेपांगी कराची सिंध तो ये वाला उसका एड्रेस है और ये वाला उसका फोन नंबर है इसे आप कंटेक्ट भी करना चाहें कर सकते हैं इसके बाद पिशावर में है उसका ये वाला एड्रेस है रीजनल ऑफिस एट एटीरा सी अब्दारा रोड नियर शेल टाउन हाउस यूनिवर्सिटी टाउन पिशावर तो ये वाला उनका मोबाइल फोन नंबर है इनसे आप कंटेक्ट भी कर सकते हैं इसके बाद में जो है इनका ऑफिस है जिसका एड्रेस ये रिजनल ऑफिस एड बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट कोयटा बलूचिस्तान तो ये उनका फोन नंबर है आप इनसे कंटेक्ट भी कर सकते हैं तो ये चार पांच इनके ऑफिस हैं आप वहां पर जो है जाकर करवा सकते हैं मेन इनका ऑफिस जो है वो इस्लामाबाद पे है तो वहां पर भी आप जा सकते हैं इसके बाद दूसरा एच का जिन्होंने एच से जो है अटेस्टेशन या इक्वालेंस करवानी होती है तो उनका एड्रेस जो है वो सबसे पहले इनका दफ्तर जो है इस्लामाबाद है जिसका एड्रेस है सर्विस रोड ईस्ट सेक्टर एच नाइन इस्लामाबाद और इसके बाद ये उनका फोन नंबर है और इसके बाद इससे पहले जो है आपने कोड मिलाना होता है जो इस्लामाबाद का कोड है और इसके बाद या फिर ये मोबाइल नंबर है आप इसके जरिए भी रता कर सकते हैं इसके बाद दूसरा कराची में है जिसका एड्रेस शहजाद खलील एवेन्यू नेशनल स्टेडियम रोड गुलशन टाउन कराची तो इसका ईमेल दिया गया आप इससे कांटेक्ट कर सकते हैं इसके बाद क्वेटा है क्वेटा का एड्रेस जो है हाउस नंबर इकसठ ए चमन हाउसिंग सकीम एयरपोर्ट रोड तो इसका भी ईमेल दिया गया इसके बाद पिशावर है इसका एड्रेस ये वाला है आ, फेज फाइव हयातबाद पिशावर और इसके बाद लाहौर में इनका ऑफिस है जिसका पचपन बी दो गुलबर्ग तीन लाहौर तो ये लाहौर का जो है ऑफिस है उसका ये वाला एड्रेस है इसी तरह ये बाकी जो कैंप के है मतलब इनके दफातर हैं हर सूबे के मरकज में जो है इनका दफ्तर मौजूद है आ, जिस तरह लाहौर पिशावर कोयटा और कराची और मेन जो कैंप है वो है इस्लामाबाद तो आप इनमें से जिस आ, जो भी आपको नजदीक पड़ता है वहां जाकर आप करवा सकते हैं अपनी अटेस्ट्रेशन भी और इक्वलेंसी भी ये थी आज की वीडियो उम्मीद है आज की वीडियो आपके लिए मददगार साबित होगी पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए दोस्तों के साथ शेयर लाजमी कीजिए ताकि दूसरे दोस्त भी इस चीज से फायदा हासिल करें तो इसी तरह मिलते हैं किसी मजदूर को हमारे चैनल को, तो को विजिट भी कर सकते हैं यहाँ पर आपको तमाम मालूम जो है मिलती रहेगी यहाँ पर आप प्ले लिस्ट में आकर प्ले लिस्ट में भी देख सकते हैं जिनमें प्ले लिस्ट के तौर पर जो है आपको तमाम वीडियोस प्लेलिस्ट की शक्ल में मिलेंगी जैसा कि अगर आप दीन स्नात को वालेंस करवाना चाहते हैं तो ये प्लेलिस्ट देख लीजिएगा इसी तरह जो है अगर आप बी प्रोग्राम के मुतालिक जानना चाहते हैं तो ये देख लीजिएगा इसी तरह ये आप तमाम चीजें जो है देख सकते हैं यहाँ पर अरेबिक कोर्स के मुतल सवालत तो जवाब का सेशन भी है जिसको आ, ये वाली प्ले है इसको आप देख सकते हैं तो उम्मीद है आज की वीडियो आपके लिए मददगार साबित होगी वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा मिलते हैं किसी मजदीद मालूम वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफि